अगर आप आईफोन से व्लॉगिंग शूट करना चाहते हो या वीडियो शूट करना चाहते हो तो आपको ये लेना पड़ेगा 3.5 mm एडाप्टर, जो कि ओरिजिनल है एप्पल। आपको मार्केट में 200 से रुपये लेकर बहुत सारे मिल जाएगा, लेकिन उसमें थोड़ा सा साउंड क्वालिटी बेकार आएगी, ख़राब आएगी, ठीक है। कभी कभी कनेक्ट रहता है, कभी कभी कनेक्ट नहीं रहता है। तो आपको ये ओरिजिनल ही परचेस करना पड़ेगा, जो कि एप्पल स्टोर से या अमेजोन पे मिल जाएगा। इसका प्राइस 900 रुपीज़, ठीक है।